अगर आप जुकाम, खांसी और बार-बार आने वाली छींक से परेशान हैं, तो दवा लेने से पहले ये आसान घरेलू उपाय जरूर आजमा लेना। सबसे पहले 8 से 10 फ्रेश तुलसी के पत्ते लेना है, छोटा सा टुकड़ा गुड़ का लेना है और उन सबको जो है अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद दिन में आप 3 बार इसका सेवन करें, पानी के साथ सेवन करें। आप देखेंगे आपकी पुरानी से पुरानी सर्दी जल्दी ही ठीक होगी। ऐसे ही और हेल्थ टिप्स पाने के लिए हमें फॉलो कर लेना और सब्सक्राइब कर लेना।